Son, where'd you find this? I can pull up in that two-door. I be flocking, I know judo. अस्सलाम वालेकुम। ये जी आज काफ़ी गर्मी के दिन है, आगे पेयरिंग करनी है बर्ड्स की, तो सोचा है कि आज बर्ड्स की तैयारी शुरू करें। ये मैं बर्ड को ना बाहर दे रहा हूँ, नहला रहा हूँ इनके फैदर सही करने के लिए। अब इसमें मैंने ये एवी मैक डाला है, कुछ मैं इसको वैसे भी लगाऊंगा, ये स्केली फेस के लिए होता है, ट्रीटमेंट वगैरह के लिए और सारी माइट्स वगैरह के लिए। तो ये भी डाला है इसमें, और थोड़ा सा ब्रोमोसेट डाला है ताकि ये एंटीसेप्टिक भी होता है ब्रोमोसेट। अब ये बर्ड को मैं वॉश करूँगा। बर्ड का मुँह जाके आप इसके बाद वॉश करें। बर्ड का फेस बचाना है और बाकी वॉश करना है। उसके बाद ये मैंने बर्ड को जो है एक छोटे पिंजरे में डाल दिया। ये सेकंड बर्ड है, ये सेकंड बर्ड है, ये इसको मैं वॉश करूँगा, अपने लाऊंगा। इसी तरह ही इसको मैं दूसरे केज में डाल दूँगा। ये थर्ड बर्ड आ गया, इसको भी इसी तरह वॉश करेंगे। जारी रखेंगे सब उसके साथ। एक ये मोल्ड आ गया, मोल्ड पे है थोड़ा सा। ये प्रोसेस इस तरह ही जो है ये जारी रहेगा, बाकी जो चीज़ होगी मैं अपडेट कर दूँगा।